رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. آج کی تراویح کی نماز میں سورہ حجر پڑھی گئی اور سورہ نحل پڑھی گئی, 14 پارے مکمل ہو گئے الحمدللہ, اور روزے بھی 13 پورے ہو گئے. بہرحال نمازوں کی تعداد ایک ہفتے کے بعد کم ہونے لگتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ کہتا ہے یا ابن آدم تفرغ لعبادتی اشد فقرک, اے آدم کے بیٹے میرے لیے عبادت کے واسطے ٹائم نکالو, میں تم کو بے نیاز رکھوں گا اور تمہاری ضرورتیں پوری کروں گا. یہ اللہ کی طرف سے وعدہ ہے. تو لہذا جو لوگ کے سستی کر کے غفلت کر کے نمازیں چھوڑ دیتے ہیں, تراویح چھوڑنا گناہ نہیں ہے, لیکن اللہ کی رحمت سے مایوسی ہونے والوں کی ایک علامت ہے. اللہ کی رحمت کی قدر نہیں, اللہ تعالیٰ کے وعدے کی قدر نہیں. اللہ نے دو چیز کی ضمانت دی نا, تو میرے لیے ٹائم نکالو تب تک تمہاری محتاجی کو دور کروں گا اور تم کو بے نیاز رکھوں گا. جیسا کچھ بھی تکلیف ہو, پریشانی ہو, کچھ بھی ہو, کاروبار بھی ہو, ٹائم دینا چاہیے اللہ کے لیے. افسوس ہوتا ہے کہ مسلمانوں پر کئی سی حالات اس وقت دنیا میں ہیں, پھر بھی ہمارے لوگوں کو فکر نہیں ہے, آرام کی زندگی چاہتے ہیں. اللہ بچائے. دھمکی کیا ہے اللہ کی طرف سے, وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ, اگر تم میری عبادت کے واسطے ٹائم نہیں نکالو گے. دو وارننگ, لَمْ أَسُدَّ فَقْرَكَ, تمہاری محتاجی میں دور نہیں کروں گا. کتنا کماؤ کیا بھی کرو پریشان پریشان. وَأَمْلَ يَدَكَ شُغْلًا, کام بھی پڑتا جائے گا. پہلے 8 رکعت پڑھ کے جاتے تھے, اس کا 6 رکعت پڑھ کے جاتے, اس کا 4 رکعت پڑھ کے جاتے, بیپار کرنے, آرام کرنے, دوستوں سے ملنے کے لیے, اس کا 2 رکعت پڑھ کے جاتے, اس کا فرض ہوتے بڑھ بھاگ جاتے, پھر اس کے بعد فرض کو دیر سے آتے, 2 رکعت ملی, 1 رکعت ملی, فرض پڑے بھاگے. یہ اللہ کہتا ہے تمہارے کام بڑھاتے چلے جاؤں گا. اللہ کے گھر کے لیے وقت نہیں دیے, ہوٹل کے لیے, کاروبار کے لیے, گھر کے لیے, سب تمہارا ٹائم چاہے گا. تو لہٰذا آدمی کو چاہیے یہ کام شروع کیے تو مہینہ ختم ہونے تک تکلیف ہو, پریشانی ہو, پسینہ ہو, بھوک لگے, کھڑے ہونا نا اللہ کے سامنے. اللہ اکبر. آپ اندازہ کریں بہت سارے ممالک ایسے ہیں 21 گھنٹے کا روزہ. ابھی وہ آئس لینڈ کا اندر ایسی ہے, 11 بجے سورج غروب ہوتا, 2 بجے نکل جاتا, 3 گھنٹے. 3 گھنٹے میں افطار کرنا, مغرب کی نماز پڑھنا, عشاء کی نماز پڑھنا, تراویح کی نماز پڑھنا, سحری کھانا, 3 گھنٹے میں پورا کام کرنا آئس لینڈ میں. اللہ اکبر. 21 گھنٹے کا روزہ رکھتے رکھتے ہیں, کام کو بھی جاتے ہیں, سب کرتے ہیں, سونے کے لیے ٹائم ملتا,
लेकिन ये खाने पीने का टाइम होते ही रमजान में, 3 घंटे में इफ्तारी भी सहरी भी दो भी खत्म। कैसे कैसे दुनिया में लोग हैं अमल करते, मगर हम लोग ऐसे गाफिल हैं, कुछ भी एहसास नहीं। बड़ा अफसोस होता है, इसका ख्याल करना चाहिए। तरावी को मिस ना कीजिए। ये अल्लाह के रसूल क्या फरमाए, जो आदमी के रमज़ान के तरावी पढ़ेगा उसके सारे गुनाह माफ हो जाएंगे। ये पूरे 29 या 30 तरावी पढ़े तो, 4 दिन 6 दिन पढ़े तो थोड़ी गुनाह माफ होते। इतना बड़ा अल्लाह का वादा, इसको आप मिस करते, इसको छोड़ देते, ख्याल कीजिए इसका। बहरहाल इतनी सब बातें हुई। सूरह हिज्र के अंदर एक बहुत प्यारी आयत है, वो आयत यह है, हमने ही कुरान मजीद को नाजिल किया और हम ही इसकी हिफाजत करेंगे। ये बहुत बड़ी खुशखबरी मुसलमानों के लिए, अल्लाह ने इसकी हिफाजत का जिम्मा लिया। अल्हम्दुलिल्लाह 1400 साल से ज़्यादा की मुद्दत गुजर गई, कुरान मजीद बिल्कुल महफूज है। लोगों को अल्लाह ने उसका ज़रिया बनाया। आज भी सबसे ज़्यादा खुशकिस्मत बच्चा वो होता है जो हिफ्ज़ कर लेता है। हाफिज़ बन गया तो कितनी खुशी होती है, बहुत बड़ा सवाब का काम। अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया में हाफिज़ों की तादाद कम नहीं होती, बहुत हिफ्ज़ करने वाले बहुत हैं। पहले कम थे, अब ज़्यादा हैं, बहुत याद करते हैं। स्कूल में भी कुरान मजीद पूरा पूरा याद करा देते। तो अल्लाह का ये वादा इंशाल्लाह पूरा हुआ और इंशाल्लाह पूरा होगा। क़यामत के करीब तक कुरान पढ़ते रहेंगे, सिखाते रहेंगे, सीखते रहेंगे या हिफ्ज़ करते रहेंगे, फिर उसके बाद कुरान उठा लिया जाएगा। सूरह हिज्र के अंदर अल्लाह फरमाते हैं, वल अर्द मददनाहा, हमने ज़मीन को फैला दिया। पहाड़ देखते हैं आप, एक तरफ ऊँचा है फिर उधर से उतरो तो नीचे, ज़मीन वैसे नहीं है, फैला दिया अल्लाह ने। ऐसे फैलाए कि ज़मीन भी गोल है लेकिन इतनी दूर ऐसे फैली है किसी को मालूम भी होता है कहीं ऊँचा है कहीं नीचे। ज़मीन को हमने फैलाया, ये अल्लाह की कुदरत है भाई। वल्कई नाफी हरवासिया, हमने बड़े बड़े पहाड़ों को गाड़ा। हदीस में आता है कुरान के आयत में भी कि ज़मीन जब ऐसे रही सम पानी के ऊपर हलने लगी तो अल्लाह ने पहाड़ों को मेघ की तरह गाड़ दिया, बैलेंस का पूरा हो गया, अब ज़मीन हलती नहीं है। हाँ अल्लाह का जब हुक्म होता है जलजला आता है, लेकिन पूरी ज़मीन नहीं, ज़मीन के किसी हिस्से में जलजला आता है। यह भी अल्लाह की कुदरत है, वरना पूरी ज़मीन में जलजला आना चाहिए। जब इसराफ़ील अलैहिस्सलाम सूर को कहेंगे तब पूरी ज़मीन पर जलजला आएगा। इदा ज़ुलज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा, पूरी ज़मीन हला दी जाएगी शिद्दत के साथ, सख्ती के साथ। अल्लाह अकबर। आजकल तो ऐसा होता है कि सब 3 मिनट 4 मिनट जलजला ठीक, 5 साढ़े 5 मिनट जलजला आ जाता है तो पूरी बिल्डिंगें गिर जाती है। कितनी मजबूत बिल्डिंगें बनाते हैं लेकिन कहीं इतना होता है तो हो गया, यानी कि 1.5 मिनट 1.25 मिनट में इतना हो जाता ऐसा, तो उसको नापते कि साहब जलजला कितने रेक्टर का आया, 5 का आया ठीक, 5.5 का आया तो ख़तरा, 6 का आया तो और ज़्यादा, 7 का आ गया तो ख़त्म। वैसे कई जलजले आए, ईरान में हमेशा आते रहते जलजले। अगादिर कोई बस्ती थी मगरिब में, वहाँ एक जलजला आया तो 32,000 आदमी 1 मिनट में ज़मीन के अंदर चले गए, 32,000 आदमी आते जलजले। ये सब भी अल्लाह अपने बंदों को सबक दिलाता है, डर के रहो, मौत का कोई ठिकाना नहीं है। ऐसे अल्लाह ने पूरी ज़मीन को फैला कर पहाड़ों को गाड़ा। वंशा नाफिया मिनकुल्ली शही मौजून, और ज़मीन के अंदर जैसे कुछ अल्लाह बिल्कुल सूटेबल तरीक़े से दरख्त पहाड़ क्या क्या करना बिल्कुल मुनासिब अंदाज से इसको संवारा। अल्लाह ने जो संवारा वह सब कुदरती है, नेचुरल है। लोग भी संवारते,
फूल की झाड़ी लगाते हैं, फुलां करते हैं, या करते हैं अपने घर के लिए। पूरी जमीन को अल्लाह ने संवारा, लोग अपने अपने घर को संवारते हैं। ये संवारना जायज़ है क्या? घर के अंदर फूल पत्ते गण जायज़ है? कोई मछली पालते हैं, कोई चिड़िया पालते हैं, जायज़ है, लेकिन उनकी ज़रूरतें पूरी करना। एक ही मच्छी नहीं पालना, मछली का जोड़ा भी रखना, परिंदा पालते तो परिंदे का जोड़ा भी रखना, हाँ जायज़ है, कोई कबाहत उसमें नहीं है। तो लिहाजा ज़मीन, अल्लाह ने पूरी ज़मीन को रौनक वाली बना दिया और क़ियामत तक लोग इस ज़मीन को संवारते रहेंगे अपनी अपनी तरफ से, यहाँ तक कि ज़मीन जब पूरी तरफ संवर जाएगी अल्लाह क़ियामत को नाजिल करेगा। तो ज़मीन जो क़ियामत जब आएगी, ज़मीन बहुत संवरी हुई होगी, ऐसे चिटियल मैदान नहीं होगा, बहुत खूबसूरत ज़मीन होगी, बहुत खूबसूरत महल होंगे, बंगले होंगे, दरख्त होंगे, पार्क होंगे, क्या क्या होंगे। हत्ता इज़ा अख़ज़त अल-अर्ज़ु ज़ुख़रुफ़ुहा वज़य्यनत वज़न्ना अन अहलुहा अन्नहुम क़ादिरून अलैहा अताहा अमरुना। जब ज़मीन को खूब लोग संवारेंगे और यकीन करेंगे कि पूरी ज़मीन पर हम कंट्रोल कर लिए, अब कुछ भी आएगा तो हम कंट्रोल करेंगे उसको, अल्लाह का अज़ाब आएगा तो पूरा ख़त्म। अब इसी जलजले को देखिए ना, ज़मीन में देखते रहते कहाँ से जलजला शुरू हुआ, क्या हुआ, किधर हुआ, उसको रोकने की क्या सूरत है। आता है जलजला, लाखों लोग मर जाते हैं, हज़ारों लोग मर जाते हैं। अल्लाह ज़मीन को संवारा, फरमाया अल्लाह ताला ने वजअलना लकुम फीहा माईश, इसी ज़मीन में तुम्हारे खाने पीने की चीज़ें भी अल्लाह ने रखी। अल्हम्दुलिल्लाह आसमान से बारिश बरसती है और ज़मीन में अल्हम्दुलिल्लाह कितनी चीज़ें खाने पीने की हैं, कितने गल्ले हैं, कितने अनाज हैं, कितने फल हैं, कितनी चीज़ें अल्लाह ने खाने पीने की ज़मीन में रखी हैं। अल्लाह ने इंसान को मिट्टी से पैदा किया, मिट्टी से जो कुछ उगता है वही इंसान खाता है, मरने के बाद इंसान मिट्टी ही में चला जाता है, मिट्टी से जो कुछ होता है वो खाते रहता है, आखिर में मिट्टी उसको खा जाती है। अल्लाह अकबर, अल्लाह ने सब चीज़ें ज़मीन में मिट्टी से बनाई है। उमर अस तुम लहू भी राजकिन, हम तुम्हारी रोज़ी का भी इंतज़ाम करते हैं और जिनको तुम रोज़ी नहीं दे सकते उनका भी, जितने जानवर हैं जंगलों में, पहाड़ों में, इधर उधर, उनको कौन रोज़ी देता, उनको भी अल्लाह ही देता। तुम्हारे पास जो जानवर हैं उनकी रोज़ी का भी इंतज़ाम अल्लाह ही किया है। जानवर तुम्हारे पास हैं, तुम ले के मार्केट से उनको खिलाते, वो क्या तुम्हारा खिलाना हुआ क्या? अल्लाह के पैदा की हुई चीज़ को तुमने मार्केट से ख़रीद के जानवरों को खिलाया, ये सब अल्लाह के कितने एहसानात हैं। वही मिन शैन इल्ला इंदना खज़ाइनु, यह ना समझो हमारे पास जो कुछ है ख़त्म होने वाला है, अल्लाह के यहाँ हर चीज़ का ख़जाना है, कभी ख़त्म नहीं होता अल्लाह का ख़जाना। मा इंदकुम यनफद, तुम्हारे पास कितना ही क़ारून का ख़जाना भी हो ख़त्म हो जाएगा। वह मा इंदना बक, अल्लाह कहते हमारे पास जो है वो कभी ख़त्म नहीं होता। दुनिया जब से पैदा हुई ख़त्म होने तक कभी अल्लाह का ख़जाना खाली नहीं होता। दुनिया की हर चीज़ अल्लाह ने ऐसी पैदा की कभी ख़त्म नहीं होती, उसी को बरकत कहते हैं। बरकत उसी को कहते हैं वो चीज़ जो हमेशा चलते रहती है। गाय थी, गाय साफ क़ियामत तक रहेगी, बकरे थे, क़ियामत तक बकरे रहेंगे। कितनी चीज़ें अल्लाह ने पैदा की सब अपनी अपनी जगह हैं, होते रहते हैं। वहीं मिन शैइन इल्ला इंदना खज़ाइनुह, हर चीज़ का हमारे पास भरपूर भंडार, बोलते हैं भंडार स्टॉक है। वमा नुनज़्ज़िलु इल्ला बिक़दर, हम ज़रूरत के मुताबिक उनको उतारते, खूब दे देंगे लबगौ फिल अर्दी, अगर अल्लाह खूब देना खाना पीना दे दे बागी बन जाएंगे, बगावत पर उतर आएंगे, अल्लाह की इबादत नहीं करेंगे, अल्लाह के एहसान को नहीं मानेंगे, अल्लाह के सरकश बंदे बन जाएंगे। इसलिए अल्लाह ताला ज़रूरत के मुताबिक नाजिल करता,
चार आदमी खाएं, चार आदमी भूखे रहें, ये भूखे उनको देखकर अल्लाह से दुआ करें, ये खाने पीने वाले लोग भूखों को देखकर अल्लाह का शुक्र अदा करें, ये अल्लाह का कानून है। वरना तो अल्लाह चाहे तो सबको बराबर दे सकता ना, नहीं किया अल्लाह ताला। हम ज़रूरत के मुताबिक हर चीज़ को उतारते हैं। अब बारिश के मुतल्लिक अल्लाह कहता है वारसल रिया लवाक़िहा, हमने हवाओं को बादलों के पास भेजा, बादल आते हैं, हवाएं जाकर उनको ठंडा करके सबको जमा करके फिर बारिश बरसाती। ये भी अल्लाह की एक बड़ी कुदरत। कितने मरते बादल आते, हमारे यहाँ ऐसा है हवा चली तो बारिश नहीं आती, ये हवा ऊपर जाने के वजह नीचे आ गई, नीचे आने की वजह से बादल। कभी काले बादल आते, जोर की आंधी चलती, ख़त्म, बादल कहीं चले जाता। वो हलवा अल्लाह नीचे भेजा, वही हवा अल्लाह अगर बादलों पर भेजता, वो बादल जाकर उनको जमा करके बारिश बरसाते। ये भी एक अल्लाह की कुदरत है। देखिए, सिर्फ बादलों से बारिश नहीं होती, बादलों को बारिश बरसाने के लिए कौन बनाते, हवाएं बनाती हैं। ये कहा अल्लाह ताला ने, अल्लाह अकबर। वंजल्ला मिन समाई मान, उसके बाद हवाएं आकर बारिश से बारिश आसमान से बारिशें बरसाती हैं। फसकीना को मुँह, हम तुमको सैराब करते हैं। दुनिया के अंदर सबसे पहले ख़त्म होने वाली चीज़ पानी, सबसे ज़्यादा झगड़ा होगा क़ियामत के करीब पानी के वास्ते। अभी आप देखते हैं पानी का कितना झगड़ा है। हमारे यहाँ कावेरी का मसला तो हमेशा रहा, इसराइल में भी ऐसे मसला है, फलस्तीन को इसराइल पानी नहीं देता है, बहुत सारी जगहों में पानी का मसला है। कोई ज़माना ऐसा भी आएगा कि एक गिलास पानी 500-1000 रुपये में भी मिली तो लेकर पियेंगे लोग, इतना कहत आएगा। ये हमारे रसूल ने बताया कि पानी अल्लाह की बहुत बड़ी नियमत है और ये नियमत सबसे पहले ख़त्म होगी। कितनी नियमतें अल्लाह की, पानी है, फल है, बाग है, फुला है, चांद है, सूरज, सब अल्लाह की नियमतें, पानी पहले ख़त्म, पानी का वजूद ही नहीं रहेगा। वजअलना मिनल माई कुल्ला शैइन हय, पानी के जरिए हर चीज़ ज़िंदा है, पानी नहीं तो फिर कहाँ ज़िंदगी है, ज़िंदगी नहीं है, लिहाजा पानी ख़त्म होगा। हमारे रसूल फरमाते हैं पानी को नहीं भेजा खर्च करना, कम से कम इस्तेमाल करना, पीने के लिए नहीं, ज़रूरत जितनी है जितना पीना चाहिए, एक दिन को 2-3 लीटर पानी कम से कम पीना ही चाहिए। और यहाँ तो रोज़ा रखते हैं तो इफ्तार करने से सोने तक 5-6-7 गिलास पानी पीना चाहिए, ताकि गुर्दे जो सुखड़ जाते हैं फिर भी वो ताज़ा हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा प्यास या फुला फुला रहे तो उसकी वजह से गुर्दे सुखड़ जाते हैं। 4 बीमारी आजकल बहुत आम हो गई, शुगर की बीमारी, कैंसर की बीमारी, गुर्दों की बीमारी, हार्ट अटैक की बीमारी। ये 4 बीमारियाँ बड़ी तेज़ी के साथ फैलते जाती हैं, तो लिहाजा पीने के लिए पीना चाहिए पानी, दूसरे इस्तेमाल के लिए कम से कम पानी, वज़ू के लिए कम से कम पानी। अल्लाह के रसूल ने फरमाया ला तुसरिफ फिल मा, वज़ू करते वक्त ज़्यादा पानी नहीं बहाना। अल्लाह के रसूल ने हमको ये ताकीद दी है, इसका खजान का फरमाया अल्लाह ताला ने फसकना हो। वमा अंतुम लहू बिखाज़िनीन, तुम इस पानी को ख़जाना नहीं कर सकते, यानी तुम जमा करके पूरे पानी को अल्लाह बारिश बरसी बरसे तो तुम इन पानी को ना बरसा सकते ना पूरे पानी को रोक सकते। जो कुछ बारिश होती है पौना पानी से ज़्यादा समंदर में जाता है, एक पाव पानी लोग जमा करते हैं। अगर सब पानी जमा करें तो रहने के लिए घर भी नहीं होंगे, ज़मीन भी नहीं होगी, हर जगह गड़ा खोद खोद के ज़मीन में पानी जमा करेंगे। लेकिन अल्लाह के खुद ख़जाना वहाँ है, पानी का वहाँ से उतरता है और जितनी ज़रूरत होती है अल्लाह ताला उतना पानी उतारता है। और फरमाया अल्लाह ताला ने, कुछ हदीसें इब्ने कसीर के अंदर भी हैं और बरबहारी साहब ने भी लिखी है, ज़मीन के जितने ख़तरे आते हैं उतने फरिश्ते भी आते हैं। हदीस मैंने कहीं नहीं देखी है, हर ख़तरे के साथ फरिश्ता है।
वो कतरा कहाँ गिरना, वहीं गिराता हूँ फरिश्ता। पटाले में गिरना क्या, पटाले में गिरेगा, डोटन में गिरना क्या, डोटन। तो एक एक कतरे के साथ ये एक एक फरिश्ता आता है। हदीस तो मैंने नहीं देखी, लेकिन इब्ने कसीर ने भी लिखा है तफसीर के अंदर, और बरबहारी साहब जिन्होंने अकीदे की किताब लिखी अकीदे तो अहले सुन्ना, उसके अंदर भी इसको लिखा है, लेकिन मुझे इसका प्रूफ हदीस से नहीं मिला। तो पानी की कितनी कदर है देखिए, अल्लाह अकबर, इतना पानी अल्लाह उतारता है, कितने खतरे, हर खतरे के साथ फरिश्ता है, अल्लाह अकबर, ये अजीब व गरीब बात है। तो पानी मेरे भाइयों अल्लाह की एक बहुत बड़ी नियामत है, इसके उतारने के लिए अल्लाह ताला ने असबाब भी रखे हैं और जगह भी रखी है। अल्लाह का कुछ ऐसा निज़ाम है दुनिया के अंदर, बारिश बरसते रहती है, अच्छे लोग भी हैं वहाँ, गुनाहगार भी हैं, सब हैं, जो अल्लाह ने हिसाब रखा है उस बस्ती में बराबर बारिश होते रहती है। कुछ जगहों में अल्लाह ने शर्तिया बारिश रखी है, इबादत करेंगे, इंसाफ करेंगे, जुल्म नहीं करेंगे, बारिश होगी, नहीं तो बारिश रुक जाएगी। अब आसाम है, कितनी बारिश होती है भाई, बहुत बारिश होती है आसाम के अंदर, हमारा मुल्क है, वहाँ कैसा फरिश्ते हैं क्या, नेक लोग हैं क्या, नहीं, वहाँ तो बदतरीन जुल्म और ज़्यादती हो रही है, खामखा मुसलमानों को बांग्लादेशी करके उनके वोट के हक से महरूम किया जाता है, उनको वहाँ से निकालने की कोशिश की जाती है, सब होता है। ये हुआ कि साहब 1972 या 74 में पार्लियामेंट में मंजूर हो गया कि जितने लोग कहीं से भी आ गए उनको सिटीजनशिप दे देना है, अब इसके बाद जो आएंगे नहीं देंगे उनको, सबको तो तय हुआ। फिर शरारत यूँ की गई, पाकिस्तान अफगानिस्तान बांग्लादेश से जो बुद्ध आए, हिंदू आए, क्रिश्चियन आए, उन सबको सिटीजनशिप, मुसलमान जो है उनको नहीं देंगे। अब देखो मुसलमानों के साथ किस कदर जुल्म हो रहा है, 50 साल से हैं, 60 साल से हैं, वहीं पैदा हुए, नहीं सिटीजन नहीं। इस वक्त आसाम के अंदर ये बहुत बड़ा जुल्म है, बारिश वहाँ बहुत होती है, बहुत बारिश होती है, हरा भरा पूरा जंगल रहता है, वैसे बारिश के इलाके अल्लाह ने रखे हैं, लेकिन बाज़ जगह बारिश नहीं होती है, गुनाहों की वजह से भी नहीं होती, जैसे हमारे यहाँ बारिशें बहुत कम होती हैं। अल्लाह का कोई निज़ाम भी है कि सब बारिश वहाँ होना चाहिए, वहाँ होना चाहिए, हो सकता है कि ऐसा निज़ाम हो। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि एक मरतबे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम मुहाजिरों को बुलाया मदीने में, मुहाजिरों सुनो, पांच मुसीबतें हैं, पांच मुसीबतें हैं, पांच बलाएं हैं, अल्लाह तुमको उन पांच मुसीबतों से बचाए, अगर वो आ गई मुसीबतें तुम पर आएंगी, वो मुश्किलें आएंगी तुम पर, वो मुसीबतें आएंगी। फिर अल्लाह के रसूल ने एक एक मुसीबत को गिनाया, फरमाते हैं अगर वो पांच बातें तुम अल्लाह बचा उन पांच बातों से, ये क्या है, जब किसी कौम के अंदर जिनाकारी ज़्यादा हो जाती है और बरमला होने लगती है, अल्लाह ताला किस्म किस्म की बीमारियों को भेजता है जो पहले लोगों में नहीं थी बीमारी, वैसी बीमारी हम देखते हैं इस वक्त। एक तो शुगर की बीमारी है, एक बीमारी हम देखते हैं कैंसर की बीमारी है, एक बीमारी हम देखते हैं एड्स की बीमारी, ये सब बीमारियां पहले नहीं थी, ये सब इंसान ने तबाही बर्बादी करके इन बीमारियों को ईजाद किया, समझिए एक तरह से। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं इसका रीज़न होता है जिना जिस माशरे में जिस सोसाइटी में आम हो जाए और खुले जिना करें, कोई शर्म की बात नहीं, कितने जाहिल अब भी ऐसे हैं फ़खर से कहते हैं मैं फलां लड़की के साथ जिना किया, फलां लड़की के इतनी लड़कियों के साथ मैंने जिना किया, ये देखो ऐसे करते हैं। कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीमारियां आएंगी, बहुत सारी बीमारियां आएंगी, इसका यह मतलब नहीं है नेक लोगों को बीमारी नहीं आती, नेक लोगों को बीमारी आती है, फ़र्क इतना है बुरों को सज़ा की बीमारी आती है, नेक लोगों को उनके दर्जात बुलंद करने के लिए बीमारी आती है।
बीमारी दे के भी अल्लाह ताला हमारे दर्जात को बुलंद करता है। बीमारी में सब्र करना, अल्लाह की रजामंदी पर हम राज़ी रहना, अल्लाह के फैसले पर राज़ी रहना। कितने नेक लोग थे भाई, उनको बीमारी आई। हमारे शेख शेख इब्न अब्बास रहमतुल्लाह अलैह, उनको भी कैंसर की बीमारी थी, ब्लड कैंसर था उनको। कितनी तकलीफ़ होती थी, कभी उनको कोई पहचान भी नहीं सकता कि इनको तकलीफ हो रही है। हमेशा राज़ी पर रजा, वो इंजेक्शन लगाते थे, फुला करते थे, सब था। उस बीमारी में भी देखिए उनका क्या ईमान था। इंजेक्शन लगाने वाले आए तो पूछते, कौन है ये? ना भी ना, ये फुला है, मुसलमान है? नहीं, क्रिश्चियन है। नहीं, मैं नहीं लगाऊंगा। अकबर, इतना एक्सपर्ट अमेरिका से बुलाए साहब इनके इंजेक्शन लगाने के लिए, कहा नहीं नहीं मैं नहीं लगाऊंगा। ना कोई और लड़के हाथ छूने देते, ना किसी गैर मुस्लिम को, सिर्फ मुसलमान से इंजेक्शन। इंतकाल हुआ उनका। कितने नेक, कितने मुत्तकी आदमी थे, अल्लाह का इम्तिहान। अल्लाह ताला ने कैंसर की बीमारी में उनको मुबतला किया है और इसी बीमारी में उनका इंतकाल हुआ। तो बीमारी आती है बुरों को सजा के वास्ते, और नेकों को बीमारी आती है तो उनके दर्जात को बुलंद करने के लिए। जैसे अय्यूब अलैहिस्सलाम थे ना, कितनी बीमारी थी उनको, थोड़ी देर के लिए ऐसे समझे से आज के ज़माने एड्स है ना, वैसी बीमारी हो गई अय्यूब अलैहिस्सलाम को। बस्ती से भी निकाल दिया, भाई तुम्हारी बीमारी इतनी ख़राब है, बदबू है, फलाएं जाओ। राजी पर रजा, अल्लाह से कहते अल्लाह मस्सनिया दुर, बीमारी मुझे आकर पकड़ लिया। अल्लाह अंत रहमुर्रहीमीन, तू ही ना रहम करेगा। अल्लाह, एक नबी जिन्होंने अल्लाह का पैगाम पहुँचा दिया, सब किया, अब उसके बाद उनकी इतनी बड़ी बीमारी आई। अल्लाह से दुआ किए, अल्लाह ने उनकी बीमारी दूर की, फिर वो आके बस्ती में रहने लगे। तो नेक लोगों को बीमारी आती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक बार बुखार था, साहब आकर हाथ रख कर देखे, एकदम आग की तरह गर्म। अल्लाह के रसूल, आपको तो मालूम होता कि दो आदमी का बुखार है। कहाँ, बदला भी डबल मिलेगा। हमारे नबी फरमाते हैं, किसी बीमार के पास जाओ ना, हाथ रखो उसके पेशानी पर और दुआ करो, तसल्ली दो, लाबास तहूर इंशाअल्लाह। घबराने की बात नहीं भाई, बीमारी से गुनाह माफ होते, तसल्ली दो उनको। तो देखो बीमारी आती है सबको। मक्के से हिजरत करके मदीने को आए सहाबा। मदीने में बीमारियां बहुत, सब बीमार पड़ गए। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ने बीमार, बिलाल रजी अल्लाह तआला ने बीमार, कितने सहाबा बीमार। लेकिन अल्लाह की रजामंदी समझ के बर्दाश्त करते थे, दुआ करते थे। आखिर में अल्लाह के रसूल ने दुआ की, अल्लाह इस बस्ती के बीमारी को उठाकर मदीने के बीमारी को, जुहफा बदर जो है ना उसके पास एक जगह है, वहाँ भेज दे अल्लाह। अब बीमारी तुमके ये नहीं कहा अल्लाह के रसूल ने बीमारी ख़त्म कर दे दुनिया से, वो भी अल्लाह की एक मखलूक, बीमारी भी अल्लाह की एक मखलूक, उसको नहीं बोल सकते अल्लाह इसे ख़त्म कर दे, नहीं, हमारे से दूर कर दे अल्लाह इसको उठा के। फिर मदीने में अच्छी हवाएं चली और बीमारी ख़त्म हुई। उसके बाद ज़मीन ऐसी हो गई मदीने की, साफ सुथरी। मक्के के अंदर कोई चीज़ रखते तो सड़ जाती गर्मी के दिनों में, कोई चीज़ मदीने में रखते तो सड़ती नहीं। अल्लाह के रसूल की दुआ इतनी प्यारी, मदीना की बस्ती एकदम ठीक ठाक हो गई, आज तक भी वैसी है। एक औरत के पास गए अल्लाह के रसूल, तेज बुखार, कांप रही हैं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, उम्म साहिब तुज़फ़ज़फ़ीन, उम्म साहिब क्या ऐसा तुम लोग हादर रहे हो घर रहे? कहा, हुम्मा ला बरकल्ला फी, बुखार अल्लाह के रसूल, अल्लाह इस बुखार को ख़त्म करे, बरकत ना दे। कहा, ला तसुबिल हुम्मा, वो अल्लाह उसे बुखार को भेजा, बुखार आया, उसे क्यों गाली देते, गाली मत दो बुखार को।
तुमको मालूम नहीं कि बुखार से गुनाह माफ होते? देखो, बीमारी को गाली देने से भी अल्लाह के रसूल ने मना फरमाया है। तो बहरहाल अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, अल्लाह कहता है कि जिस कौम के अंदर जिना की बीमारी आम हो जाए, लोग बरमला उसको करने लगेंगे, तो अल्लाह ताला बलाएं, मुसीबतें, बीमारियां भेजेगा। ऐसी बीमारियां जिनका पास्ट टेंस में रिकॉर्ड भी नहीं, वैसी बीमारियां नहीं थी, और आज तो बहुत बीमारियां हैं भाई। इसका एक अलग मजमून है, कभी बयान करेंगे। ये एक दूसरा क्या फरमाते हैं अल्लाह के रसूल, नाप तोल में कमी जब करते हैं तो खहस साली आती है, जिंदगी बड़ी मुश्किल की हो जाती है, और जो हाकिम रहेगा, बादशाह रहेगा, बड़ा जुल्म करेगा। ये गुना तीन सजा, गुना क्या? नाप तोल में कमी। ये नहीं फरमाया अल्लाह के रसूल, ये सब हदीस है मुहाजिरीन के लिए ना, मुसलमानों के लिए। तो मुसलमान नाप तोल में बहुत ठीक रहना, उसमें कभी कमी नहीं करना। एक सूरह नाज़िल हुई ना, वैलुल लिल मुतफ़िफ़ीन, ये जो व्यापारी लोग हैं, लिए तो बराबर लेते, ज़्यादा लेते, दिए तो कम तोल कर देते, ऐसे लोगों के लिए जहन्नम है, बोला अल्लाह। तो गुनाह एक, सज़ा क्या? तीन। ये एक खाहत साली, बड़ी तकलीफ की जिंदगी, और हाकिम जो होगा वो जालिम रहेगा, जो हाथ में वो भी छीन लेगा, जरा भी रहम नहीं करेगा। देखो ये फरमाया। तीसरी बीमारी और उसकी सजा क्या है? जो लोग जक़ात नहीं निकालते अपने माल की, उनकी सजा क्या है? अल्लाह ताला बारिश रोक देता है, बारिश नहीं होती। जानवरों के लिए अल्लाह बारिश नाजिल करता, उससे हम भी बचते। तो इसलिए बहुत सारे लोग जानवर पालते थे, जब दुआ करने जाते हैं तो जानवर को बुला कर ले जाते हैं, अल्लाह इस पर रहम कर, अल्लाह हम तो गुनहगार हैं, ये जानवर प्यासा है, भूखा है, अल्लाह इस पर रहम कर, हम पर भी रहम कर, अगरचे कि हम गुनहगार हैं, क्या क्या है, दुआ करते। तो अल्लाह के रसूल फरमाए, ज़कात नहीं दोगे तो ये मुसीबत आएगी। क्या मुसीबत आएगी? बारिशें नहीं होंगी। अल्लाह अकबर। मैंने अभी पहले कहा, इसका ये मतलब नहीं जहाँ गुनाह होते वहाँ बारिश नहीं होती। हम जैसे मुसलमान जहाँ हों और बारिश ना हो, ये गुनहगार की अलामत है। अब कोई आदमी ये कहेगा, भाई मक्के मदीने में नेक लोग थे, बड़े बड़े उलमा थे, सब था, मक्के में बारिश होती नहीं, मक्के में बारिश होती नहीं, तो ये कैसे? मैंने पहले कहा कि अल्लाह का एक निज़ाम है दुनिया में, कहाँ बारिश होना, कितनी होना, ऐसा आप देखते, हम भी देखते, ये अच्छी बारिश होती पटाल में, टोटन में गए तो कुछ भी बारिश नहीं। अल्लाह के कानून है बारिश का, जहाँ नहीं होती अल्लाह के नेक बंदे दुआ करते तो अल्लाह बारिश भी नाजिल करता। इसीलिए हमारे नेक जब बारिश नहीं होती थी, बारिश की दुआ करते। एक मरते मिंबर पर खड़े होकर अल्लाह के रसूल खुतबा दे रहे हैं, एक आदमी आकर बोले, अल्लाह के रसूल दुआ करो, बस्ती सब सूख गई, दरख्त सब सूख गए, जानवर मर गए, कौन भी आता भी नहीं हमारी बस्ती को, हम लोगों के लिए जीना मुश्किल है। अल्लाह के रसूल फौरन दुआ की, बारिश होने लगी। एक हफ्ते तक बारिश बारिश बारिश, खूब बारिश हुई। जुमा आया, एक आदमी उठकर खड़ा हुआ, बोला, अल्लाह के रसूल दुआ करो, अल्लाह बारिश बंद कर दे। इतनी बारिश हुई अल्लाह के रसूल, जानवर जो बचे वो भी मरना शुरू हो गए, जो दरख्त सूख गए थे सड़ गए, चलने का रास्ता नहीं, पूरा पानी पानी। दुआ करो अल्लाह के रसूल, अल्लाह बारिश बस बंद। अल्लाह के रसूल नहीं बोले, अल्लाह बारिश बस बंद कर, अल्लाह इस बारिश को, इस रहमत को जंगलों में, वादियों में, पहाड़ों में, दरख्तों में बरसा, अल्लाह अल्लाह बस्ती से इस बारिश को हटा। फौरन हट गई बारिश। बीच में सूरज की रोशनी मदीने में और अतराफ,
और हर तरफ बारिश, जंगलों में, बियाबानों में, वादियों में कितने मौजज़े अल्लाह के रसूल के, अल्लाह अकबर। यह भी एक मौजज़ा, दिन में देखते देखते जो बारिश हो रही थी धूप हो गई, तो बारिश ये अल्लाह की बहुत बड़ी रहमत। तो जहाँ बारिश नहीं होती वहाँ बारिश की दुआ करना चाहिए, उसका इस्तेमाल करना चाहिए। आमतौर पर मई के महीने में कुछ बारिश होती थी यहाँ तमिलनाडु में भी, मद्रास में खासकर, यहाँ तो बारिश नहीं, अलबत्ता कई जगह बारिशें हुई हैं, आमबोर में इधर उधर सब खबरें आती हैं, तिरची में बारिश हुई, फलां जगह बारिश हुई, कई जगह बारिश होती। मद्रास में पता नहीं क्यों अल्लाह ताला की क्या मसलियत है, यहाँ बारिश नहीं होती। इतना बड़ा शहर, पानी की हमेशा कोई ना कोई परेशानी रहती है, तो लिहाजा ज़कात ना देने से भी बारिश बंद हो जाती है। कितने हो भाई? तीन हो गए, चार क्या है? जो आदमी अल्लाह और अल्लाह के रसूल के वादे को, अहद को, हम क्या है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलल्लाह, हम अल्लाह की इबादत करेंगे और रसूल को अल्लाह का पैगंबर मान के उनकी बातों पर अमल करेंगे, यह हमारा इकरार। अगर कोई आदमी इस इकरार के ख़िलाफ़ करेगा तो क्या सज़ा देगा? आज हम लोग पूरे वैसी हैं, इस्लाम की बातों पर अमल बहुत कम करते हैं, इस्लाम से दूर हैं, सज़ा क्या है? आज के हालात देखें तो मालूम है कि यही वजह है मुसलमानों को दुनिया में सज़ा मिल रही है। क्या है सज़ा? फरमाते हैं इल्ला सल्लत अल्लाह अलैहि अदुवा मिन गैरिहिम, ये गैर मुस्लिम को अल्लाह ताला हाकिम बना देगा, बादशाह बना देगा, प्राइम मिनिस्टर बना देगा, चीफ मिनिस्टर बना देगा, प्रेसिडेंट बना देगा। क्यों? अल्लाह के मातहत नहीं ना गुलाम, अब गुलाम के गुलाम बनो, आदमी के गुलाम बनो। अगर तुम अल्लाह के गुलाम बनते तो अल्लाह ताला तुमको आदमी का गुलाम नहीं बनाता, तुम अल्लाह के गुलाम नहीं बने ना, अब आदमी के गुलाम बनो। फरमाते अल्लाह ताला तुम में से दूसरे को जो गैर मुस्लिम है उसको तुम्हारे ऊपर मुसल्लत कर देगा। क्या करेंगे? जो कुछ हमारे पास वो भी छीन लेंगे, टैक्स बहाने, फलां बहाने, ये बहाने सब छीन लेंगे, कुछ भी बचेगा भी नहीं। आज वैसी हालत मुसलमानों की है। आखिरी छठी बात, पांचवी बात, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जब तक मुस्लिम कंट्री के हाकिम, मुस्लिम ममालिक के हाकिम अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हुकूमत नहीं करेंगे और अल्लाह के कानून को नहीं अपनाएंगे तो अल्लाह ताला उन सबको लड़ा कर रखेगा। अब देखो अरब ममालिक के अंदर कितनी लड़ाई हो रही है, सारे अरब ममालिक मिलकर कतर को बायकॉट कर दिया, चल, और दूसरे ममालिक आपस में कितना लड़ते हैं। जब ये लोग यहाँ के बादशाह से पहले के दोनों मिला कर देखिए, ये लोग अल्लाह के ग़ुलाम नहीं बने, अमेरिका के ग़ुलाम हो गए, रशिया के ग़ुलाम हो गए, चाइना के ग़ुलाम हो गए, उनके ग़ुलाम बनाए गए। सारे ममालिक अरब ममालिक को देखे, सब अमेरिका के ग़ुलाम, इतना बड़ा जालिम, सब बाकायदा इसराइल के अंदर तलवार से उठा के अपना एम्बेसी मुंतकिल करता है, कहा कि साहब ये जहाँ मस्जिद अक्सा है वहाँ, उसको हम कैपिटल सिटी मानते हैं। तब भी कहते भी असर हुआ, कुछ भी नहीं। नाऊज़ु बिल्ला, नाऊज़ु बिल्ला, अगर वह कहे हम कैपिटल सिटी इसराइल का बनाना चाहते हैं मक्के को, मदीने को, जब भी शायद ये लोग मान लेंगे, अल्लाह रहम करे, अल्लाह इनको हिदायत दे। इतने ख़राब लोग हो गए हैं, अल्लाह को कुछ नहीं, हुकूमत चाहिए, इख्तदार चाहिए, पावर चाहिए, इसके लिए लड़ते हैं। तो लिहाजा इन आयतों के अंदर ये बहुत सारी बातें बताई गई और भी बहुत सारी आयतें, वक्त ख़त्म हो गया। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम पर बारिश बरसाए, रहम फरमाए, गुनाहों से तौबा करने की तौफीक नसीब फरमाए, मालदारों को ज़कात अदा करने की तौफीक नसीब फरमाए, अल्लाह ताला हमारी हालत पर रहम फरमाए, हम पर दुश्मन को मुसल्लत ना करे, अल्लाह ताला हमारे नमाज रोज़ों को कबूल फरमाए, अल्लाह ताला हम हमारी इन इबादतों को कबूल फरमाए। जो लोग रमज़ान के महीने में दूर हो गए मस्जिद से, अल्लाह ताला फिर उनको मस्जिद से करीब करे,
تاکہ پورے رمضان اللہ کی عبادت میں مشغول رہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.